ऐसा सुनाने जा रहा हूँ ना, क्या पता ये तुम्हें हंसा दे, रुला दे, दर्द दे, डिस्को करा दे। तो राम रहीम वाला चश्मा पहन के आंख बंद कर लो और अपना हेडफोन यानी कि ईयरफोन कान पे घुसेड़ लो। अगर हेडफोन के बिना ये गाना सुनोगे ना तो बकचोद जैसा लगेगा और मुझे गालियां दोगे, और हेडफोन के साथ सुनोगे ना तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि तुम लाइक किए बिना जा नहीं सकते। नहीं तो अपना हेडफोन निकाल लो और आंखें बंद कर लो। मैं शुरू करने जा रहा हूँ। 3, 2, 1, 0 फकिंग। अब अगर तुम्हें यह वाला म्यूजिक अच्छा लगे तो यार लाइक्स मारो, और फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम जहाँ शेयर कर सकते हो, जिसको शेयर कर सकते हो कर दो। और अगर कहीं से भटकते बोलते चैनल पे पहली बार आए हो तो यार सब्सक्राइब के लाल बटन को ठोक दो।